रोड से इस्लामाबाद जाने के लिए अहमद भाई के पास, और अभी वहाँ पर जाकर प्लान करेंगे कि हम किधर टूर बनाएंगे, टूर प्लान करेंगे। ये अहमद भाई डिसाइड करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह मिलते हैं दोबारा। हमने अपना सफ़र का आगाज़ किया इस्लामाबाद से और हम पहुँचे मरगला हील वाले रास्ते से, और यकीन माने ये रास्ता बहुत खूबसूरत है। अस्सलाम वालेकुम जी। तो हम आए थे नूरी वाटरफॉल, तो ये रास्ता मुड़ता है नूरी वाटरफॉल की तरफ। तो चलते हैं नूरी वाटरफॉल की तरफ। जगह थोड़ी ख़राब थी। गाड़ी हमने यहाँ पर पार्क कर दी और अब हम जा रहे वाटरफॉल की तरफ। तो जी जनाब, ये दरिया हारो है और इसके साइड पे ये कच्चा रास्ता जो जाता है ये नूरी वाटरफॉल तक जाता है। ये हमारे दोस्त आ गए। पानी का दबाव जो है बहुत ज़्यादा है। मैं आगे अच्छा जी, तो ये खूनी वाटरफॉल है। पिछले दिनों में 2 बंदों की डेथ हुई है। उसने ऊपर से छलांग मारी थी, तो आप कोशिश करें कि छलांग ना मारे, और लाइफ जैकेट जो है ये लाजमी है। अगर आपके पास है तो ठीक है, वरना ये मिल जाती है यहाँ से। तो आए, इंजॉय करें। अच्छा जनाब, तो ये था आज का व्लॉग, और मिलते हैं अगले व्लॉग पर। आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।